मना रहे कि इस बाइक पे भी हम एग्जॉस्ट लगाए, और माता जी बोल रही कि यहाँ पे ये लीगल है, बाहर इलीगल है। मॉर्निंग एंड वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। और आज के व्लॉग की स्टार्टिंग कर रहे हैं हम अपने शिमला शहर से। और आज हमारे साथ है हमारे मेहता जी, जो कि मेरी RR 310 चला रहे हैं, साथ में है विंशुल भी। और मेरे पास है आज मेहता जी की ड्यूक 250। और अभी हमारा प्लान बना था कि मैं और विंशुल सोलन जाएंगे, एग्जॉस्ट लाना है हमने मेहता जी की बाइक के लिए, और अपनी बाइक में भी हम एग्जॉस्ट चेंज करेंगे। और जो पहले वाला एग्जॉस्ट है उसका सोचेंगे, अभी सोचा नहीं है क्या करेंगे। तो अभी हालत देख सकते हो आप, पूरा कीचड़ कीचड़ हो गया। मेहता जी मेरे आगे चल रहे थे, पूरा भिगा दिया इन्होंने कीचड़ से मेरे को। सारा भिगा दिया कीचड़ से, पूरा हेलमेट जैकेट सब कुछ कीचड़ हो चुका है, देख सकते हैं आप। तो हमारे ब्लॉग के साथ बने रहिए। बारिश के कारण हिमाचल में जो तबाही है ना, दिखाएंगे आप कैसा हो चुका है रोड। और जितने भी नीचे के लोग हैं चंडीगढ़ वगैरह साइड घूमने मत आए पहाड़ों पे, क्योंकि रिस्क है। रिस्क अभी बहुत, तो इस वजह से घूमने मत आए। और अभी हमारे साथ एक और प्रॉब्लम भी है कि जो मेरे एग्जॉस्ट है बाइक का, उसका DB किलर है वो गिर चुका है, कहीं पता नहीं लगा कैसे गिरा, किसी ने निकाल दिया, कुछ पता नहीं लगा। तो अभी बहुत रिस्क पे आ रही है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लाउड है, बहुत ही ज़्यादा लाउड है, मतलब क्या ही बोलूँ अब। तो बने रहो हमारे ब्लॉग के साथ भाई। स्टार्ट होते हैं और निकलते हैं आगे। ओ भाई साहब, हम भी निकलते हैं अब। तो भाई कसुम्पटी पहुंच चुके हैं हम, और इसके हाल देखो, पीछे पीछे बैठा हुआ था। ये है आर्ट और ये है आर्टिस्ट। और भाई माता जी की ड्यूक भी देख सकते हो। इसमें मैंने ना अपना बैग लगाया हमने इसमें अपना, और जिसमें हम सामान कैरी करते हैं। और इसके बुरे हाल होती क्या, कैसे देखो भाई, भाई के हाल देखो। ज़्यादा लाउड हो चुकी है, एक्सट्रीम बोलते हैं इसको। पूरे दो पूरे हुए नहीं, सपने पूरे नींद पूरी हुई नहीं, पूरे होने दो, हल्का छोड़ो। और भाई गलत आ गए थे हम, मेहता जी पता नहीं कहाँ कहाँ जाते हैं। और यहाँ वेट कर रहे हैं हमारे मेहता जी, आंटी भी आ चुके हैं। तो यहाँ पे लगाते हैं हम बाइक अभी अपनी घास में। भाई अभी ना हम ना आंटी को मना रहे कि इस बाइक पे भी हम एग्जॉस्ट लगाए, और मेहता जी बोल रही कि यहाँ पे ये लीगल है, बाहर इलीगल है। क्या बोलना चाहूँगा, देखेंगे जब लगेगा इसके बाद। तो देखेंगे बाद में होंगे शौक, अभी तो नहीं होंगे। जब लगेगा तब होंगे शौक, जब आवाज़ सुनेंगे। बंद रखो, मेरे को ट्रोल कर रहा है। ये तो जाना चाहिए, ये फैक्ट है। तो भाई आंटी को मना के अब निकल रहे हैं वापस से हम। और मौसम भी थोड़ा सा ढीला सा है, बट ठीक है। ऐसे मौसम में ना मज़ा आता है, अगर बारिश ना हो तो बहुत मज़े आते हैं। और अभी मेहता जी कुछ लोग हैं, बता रहे साथ क्या हुई। तो गाइस जैसा कि आपने देख लिया हो ना, हर माँ बाप और यही बोलते हैं कि नशे से दूर रहो, बाकी हर एक चीज़ दे सकते हैं। हाँ बिल्कुल सही बात है भाई। हम भी नहीं करते कोई भी। और इनकी और मेरी मम्मा ना सेम है, बिल्कुल बिल्कुल सेम। मेरी मम्मी भी ऐसी है।
और अभी मेहता जी तो हमारे साथ नहीं जाएंगे, इनका कैंसिल हो गया, इनको काम पड़ गया कुछ। अब मैं और बिंशु बचे, खाली बिंशु मेरे पीछे बैठ चुका, और मैं और बिंशु जाएंगे सोलन, एग्जॉस्ट लेके वापस आएंगे। और बने रहे हमारे ब्लॉग के साथ। तब तक हम छोटा शिमला पहुँचे, छोटा शिमला तक कंटिन्यू रखा है। बहुत ज़्यादा लाउड है तो इस करके ना लोगों के रिएक्शन देखना, मुड़ मुड़ के देख रहे हैं बार बार लोग, जिसके कारण हमारे को कैमरा ऑन करना ही पड़ा अपना। ओ बच गए, मामा जी मिल गए थे। कैमरा ऑन है। नहीं देखा किसी ने, आ जाओ। आवाज हाँ भाई, तो भाई ये चलान करवाएंगे बंदे से, कैसे निकल गया। रिएक्शन रेट भाई बहुत तेज। भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। ऐसे मत करो, ये तो मारेंगे ही मारेंगे। बंद करो, बंद बंद। जाओ फिर आप लोग, ठीक है। मैं फोन करना है आपसे। हाँ ओके जैसे सर। आप ना वहीं थे अरे अब नहीं देख देने की बात नहीं, मेरे ना अब नहीं लगता पता यार। पता, फर्स्ट गियर दो, अगर नहीं उठा दे फर्स्ट गियर दो, आराम आराम से चलते रहो, इतनी आवाज ऐसे नहीं आती। मैं तो आराम से ही रहना है, आपने जाना आराम यहाँ पे गिफ्ट है, है? यहाँ पे गिफ्ट है। चलो ठीक है, बाय बाय। तो अब हमारे माता जी हमसे विदाई ले रहे हैं, और हम लोग सोलन की तरफ निकल रहे हैं। बस हाथ छोड़ दिए उन्होंने भाई, ये ना तब तक नहीं मानते जब तक चलना पड़ना है। और ये देखो बेकार लोग ना, ऐसे लोगों को ना कमेंट में ना वो वाली चीज़ बोले जो मैं सुनना चाहता हूँ। भाई नज़ारे देखो, आज मौसम इतना मस्त हुआ है ना, बस शोगी का डर है क्योंकि शोगी में ज़्यादा बारिश होती है। यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं, वो बने रहे हमारे ब्लॉग। तो हम मतलब शिमला क्रॉस करने वाले हैं थोड़ी देर में। फर्स्ट टाइम तो हमने क्रॉस कर लिया है, और आपकी रिएक्शन नहीं थी। मौसम के साथ मजे आ रहे हैं, बट अभी ना थोड़ी थोड़ी बारिश स्टार्ट होनी शुरू हो गई है। बट आपका भाई काम आता है। तो अभी एम्बुलेंस हमने पास हो दिया, बहुत अच्छे हम। बहुत ही ज़्यादा है जी यहाँ के बानर भी बहुत ज़्यादा फेमस हैं। और नेताजी की अगली ब्रेकों पे मैं अभी बिल्कुल विश्वास नहीं कर सकता, मुझे डर लगता है दूसरे की बाइक चलाने में। बट इसमें थोड़ा हाथ बैठा है क्योंकि मेरे पास भी काफ़ी टाइम रहती है ये बाइक।
पागल। मतलब इतना रास्ता हमने कवर कर लिया ना, इतनी देर से ना ये मेरे हेलमेट में मारे जा रहा है, अपने हेलमेट से। बेटा अभी स्क्रैच पड़ा ना, देखिए। और शिमला में बारिश हो रही थी, यहाँ पे रोड सूखा हुआ है। और ये मौसम है ना भाई अल्टीमेट, इस मौसम में बाइक राइड करने का मजा है ना जो। तुमको भी है खबर, मुझको भी है पता, हो रहा है जुदा दोनों का रास्ता। दूर जाके भी मुझसे तुम मेरी यादों में रहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। ये डालेंगे, ये डालेंगे। तो गाइस फाइनली पहुंचने वाले हैं हम लोग। सोलन में वैसे एंटर तो हो चुके हैं, बट अभी जहाँ से हमने एग्जॉस्ट लेना है वहाँ नहीं पहुँचे, वहाँ पहुँचने वाले फाइनली। तो और अभी तक भाई हमारे को ना इतनी बेकार गाड़ियाँ मिली ना, इतना बेकार चलाते ना लोग गाड़ी, बाइक वालों को तो भाई कुछ समझते ही नहीं है। हवा में ही चले गए थे भाई सारे, और मरने से बचे हैं 2-3 बार। और आप ब्लॉग के मजे लो, टेंशन छोड़ो, वो हमारा काम है। गाइस छोटी सी व्हीली विंडशील्ड के साथ टायर बढ़ाते हुए, और बस पहुंच चुके हम अपनी मंजिल के पास। और ये रही हमारी मंजिल। ये मेरी नाम राशि, ये मेरी नाम राशि, इनका नाम भी अनिरुद्ध है। पर ये तेरी तरह अमरूद नहीं है ना। अच्छा हाँ तो अनिरुद्ध भाई, मिंशुल को एक बाइक गिफ्ट कर रहे हैं, बता भाई कौन सी लेगा? खुशी देखो इसके चेहरे पे। खुशी नहीं आ, देखो आंखें लाल हो गई मिट्टी से। कोई बाइक गिफ्ट नहीं करे, इस पे ये लेगा, ये ले ले। नहीं यार, तो बाइक नहीं जो गिफ्ट दी है S1000 RR देते वैसे। और डिमांड पड़ चुकी है तो सॉरी, अब चलना पड़ेगा यहाँ से शायद से। तो गाइस हमने पेट्रोल भरा लिया है वापस से, और अब वापस निकल रहे हैं हम शिमला की ओर। थोड़ी बारिश लगी तो इस वजह से हमें वेट करना पड़ा, तो ये रुकी है थोड़ी थोड़ी। अभी निकलते हैं वापस फटाफट से, क्योंकि अभी बाइक, दोनों बाइकों में एग्जॉस्ट जाना है, उसमें भी और मेरी गाड़ी में भी। और उसके बाद हमें मंदिर जाना है, जाके मंदिर की गाड़ी में आज आपको तुमको भी
बारिश हुई है उस कारण से आप देख सकते हो ये जो तबाही हुई है, उस कारण ये वाली लेन बंद कर दी है, खाली राइट वाली चालू रखी है, लेफ्ट वाली लेन बंद हो चुकी है। ये ऊपर से पूरा मलबा वगैरह गिरा है, सामने देख सकते हो आप। चट्टान गिरी हुई है बिल्कुल खतरनाक लिखा है यहाँ पे, नाम लिखा होना चाहिए था। ये वाली बाइक बिल्कुल ही साइलेंट है, इसमें पता ही नहीं चलता स्टार्ट है कि बंद है। मेरी वाली तो अगले मोड़ पे पता चल जाता था कि कुछ हेलीकॉप्टर सा आ रहा है। जाने को मैं बीच से भी जा सकता था, बट बहुत ज़्यादा रिस्की है, आराम से चलने में ही फायदा है। तो शिमला के बहुत नज़दीक है, पहुँचने वाले हैं हम। और जो दिन में बारिश हो रही थी, यहाँ पे आप सड़क देख सकते हो, यहाँ पे कुछ भी नहीं है। ये तो यहाँ पे भाई मान के चलो कि ऑल टाइम यहाँ पे कोहरा ही रहता है, बट बारिश नहीं हुई यहाँ पे बिल्कुल भी, और मौसम बहुत अच्छा, मज़े आ रहे हैं। अगर मज़े लेने आए तो जाओ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, और इंस्टा लिंक है हमारा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे हमें मैसेज करिए। जैसी वो पीठ है ना, वैसी पेंसिल की भी है इस टाइम पे, एक पीठ है। मैंने भी ऐसी किया इसे। हमें कहा जा रहा है, आप देखिए बार-बार आगे। यहाँ पे नाका लगता ही है, बहुत ही बड़ा शिमला में एंटर हो चुके हैं हम। यहाँ पे वेलकम की जगह शिमला लिखा है। एक दो हफ्ते हो गए, खांसी नहीं जा रही, गला पूरा बैठा हुआ है, इन्फेक्शन था, खाली इन्फेक्शन तो ठीक हो गया है, और अभी भी हालत ख़राब है गले की। फाइनली पहुंच चुके हैं हम कुसुमटी, और इस होटल में ना राहुल भाई है। लगा इस होटल में राहुल भाई है, यहाँ पे जूम करें नहीं ज़्यादा दिख जाएगा। और अभी वेट करें, ये देख सकते हैं हमारी लारी लगी है यहाँ पे। आज इसका एग्जॉस्ट चेंज हो जाएगा, इसकी टेंशन दूर हो जाएगी अब। और देखो भाई हेलमेट के भी हाल है, देखो सिर के ऊपर ऊपर तक। तो अभी उनका वेट करते हैं और फिर एग्जॉस्ट लगाते हैं जहाँ पे वहीं पे मिलते हैं। तो भाई रिएक्शन देखने वाले आगे लाली चल रही है, बट मेहता जी उसको लेके भाग गए। जो बीस्ट है वो उड़ के भी चल जाता है हेलीकॉप्टर की तरह, और हम बस के पीछे फंसे हुए हैं। ऐसे ऐसे रिएक्शन मिल रहे थे ना भाई, अंकल ने ना अपने कानों में हाथ लगा लिए, बट नॉट फॉर लॉन्ग टाइम। जल्दी चेंज होने वाला है एग्जॉस्ट, प्यारी सी आवाज़ वाला। भरा, अभी वापस से पेट्रोल फुल कराया, और फुल तो नहीं करवाया, डलवाया। और
पंखा 24 घंटे ऑन रहता है। भाई रखना पड़ता है यार, रिएक्शन मिलते रहते हैं। तो गाइस अब हम जाएंगे जाखू टेम्पल और मेहता जी यहीं से वापस चले जाएंगे। और एग्जॉस्ट दिखाओ भाई। तो ये रहा हमारा नया एग्जॉस्ट और मेहता जी का दिखाओ। मेहता जी, और ये मेहता जी का बट इसमें स्कैम हो गया है, इसमें साउंड नहीं आ पा रही जो आनी चाहिए थी, तो शायद इसमें बैंड पाइप चेंज करनी पड़ेगी। तो अभी कल परसों के बाद हम शायद राइड पे जाए, फिर सोलन में इसको चेक कराएंगे। क्या जब हो जाएगी चेंज, जाते हैं सोलन चेक करते हैं, चेंज करते हैं, फिर से बूम बूम यहाँ पर। तो अभी हम लोग वापस अपनी लाली पे आ चुके हैं और जाखू मंदिर की चढ़ाई चढ़ रहे हैं। बाइक पार्क कर दी, बुरे हाल हो चुके हैं सुबह से लेकर। ये जी डीसी की गाड़ी। फाइनली पहुंच चुके हैं हम और मंदिर के दर्शन कर सकते हैं। तो राम का नाम लेके ब्लॉग एंड करते हैं। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट करना, ज़्यादा से ज़्यादा प्यार करो और बस ऐसी हमारी वीडियो देखते जाओ। सब्सक्राइब कर दो यार।